आज हमारे पास फोर्ड की ग्रैंड मर्क्यूरियस गाड़ी आई है। आए इसे चेक करते हैं। और पहले हम देखेंगे इसका सिक्योरिटी सिस्टम। देखें लाइट ब्लिंक कर रही है, स्विच ऑन होने पे इसे बंद हो जाना चाहिए और जो कि स्विच ऑन होने पे बंद हो चुकी है। गाड़ी क्रंक कर रही है पर स्टार्ट नहीं हो रही। चले आए इसके फ्यूज चेक करते हैं। फ्यूज की तरफ आए तो हमने देखा कि इसके सारे फ्यूज प्रॉपर काम कर रहे हैं। तो इसका दूसरा ऑप्शन यही हो सकता है कि इसके फ्यूल पंप में मसला है। ये इसका फ्यूल वॉल है, इसको प्रेस करके देखते हैं। ये देखें फ्यूल नहीं आ रहा, इसका फ्यूल पंप खराब है। इसको बाहर निकालकर आपको दिखाते हैं। ये इसका फ्यूल पंप है और इसका फिल्टर नहीं है, जो कि इसकी मेन खराबी की वजह है। ये नया फ्यूल पंप है और इसके साथ एक फिल्टर दिया गया है। आए अब इसको इंस्टॉल करते हैं और इंशाल्लाह हम गाड़ी को स्टार्ट कर दिखाते हैं। ये फ्यूल पंप है और ये इसका फिल्टर है। आइए इंस्टॉल करते हैं। ये फ्यूल पंप कस्टमर ने पहले भी नया लगवाया है और लगाने वाले ने इसका फिल्टर नहीं लगाया, जो कि खराबी की वजह बना है। अब हम इसका दोबारा से फ्यूल पंप भी चेंज करेंगे और फिल्टर भी लगाएंगे और फिर आपको दिखाते हैं। ये देखिए इसका फिल्टर और फ्यूल पंप इंस्टॉल हो चुका है। अब हम इसे गाड़ी में फिट करते हैं। ये अब हमने गाड़ी के अंदर इसे फिट किया और इसका सेल्फ लगाएंगे और आप देख सकते हैं कि गाड़ी कितनी आसानी से स्टार्ट हो चुकी है।